अस्सलाम वालेकुम। आज का हमारा टॉपिक है फायर इन अमेज़न रेन फॉरेस्ट। इससे पहले हमने फैक्ट्स ऑफ साउथ अमेरिका में अमेज़न रेन फॉरेस्ट को डिस्कस किया था, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में गिवन है। अमेज़न रेन फॉरेस्ट कहाँ पे है, इसका एरिया कितना है और यहाँ पे जो आग लगी है उससे लॉस कितना हुआ है, आज हम उसको डिस्कस करेंगे। एरिया ऑफ अमेज़न रेन फॉरेस्ट। अमेज़न रेन फॉरेस्ट साउथ अमेरिका में है और ये 5.5 मिलियन स्क्वायर किलोमीटर के एरिया में लाए करता है। ये वर्ल्ड का लार्जेस्ट रेन फॉरेस्ट है और इसको लंग्स ऑफ द अर्थ भी कहते हैं, क्योंकि यहाँ पे अर्थ 20% ऑक्सीजन प्रोड्यूस होता है। अमेज़न रेन फॉरेस्ट को अमेज़न जंगल और अमेज़ोनिया भी कहते हैं। अमेज़न रेन फॉरेस्ट साउथ अमेरिका के 9 कंट्रीज़ में लाए करता है, जिसमें मोस्ट इम्पॉर्टेंट ब्राज़ील है, क्योंकि ये ब्राज़ील के 60% एरिया को कवर करता है। बोलिविया के 7.7%, पेरू के 12.8%, इक्वाडोर के जस्ट 1% एरिया को कवर करता है। कोलंबिया में 7.1%, वेनेजुएला में 6.1%, गयाना में 3.1%, सूरिनाम में 2.5% और फ्रेंच गयाना में 1.4% एरिया को कवर करता है। इसका मतलब ये है कि ब्राज़ील जो लार्जेस्ट कंट्री ऑफ साउथ अमेरिका है और 5th लार्जेस्ट कंट्री ऑफ द वर्ल्ड है, इसका 60% एरिया अमेज़न रेन फॉरेस्ट कवर करता है। नेक्स्ट इज स्पीशीज इन अमेज़न रेन फॉरेस्ट। अमेज़न रेन फॉरेस्ट में वाइल्ड डाइवर्सिटी बहुत ज़्यादा है और यहाँ पे तकरीबन 3 मिलियन स्पीशीज ऑफ प्लांट्स एंड एनिमल्स पाए जाते हैं। मीन्स टोटल प्लैनेट के 30% स्पीशीज अमेज़न रेन फॉरेस्ट में है और इसके 430 स्पीशीज मैमल्स के हैं। मीन्स अमेज़न रेन फॉरेस्ट में 430 स्पीशीज मैमल्स के हैं, 40,000 स्पीशीज प्लांट्स के हैं, जो फूड और मेडिसिन के लिए बहुत इम्पॉर्टेंट है, और जो थाउजेंड्स ऑफ प्रिस्क्रिप्शन ड्रग्स हैं वो अमेज़न रेन फॉरेस्ट में मौजूद हर्ब्स और श्रब्स से बनाए जाते हैं। मीन्स ऑन द होल अमेज़न रेन फॉरेस्ट बहुत इम्पॉर्टेंट है, जहाँ पे 1300 स्पीशीज बर्ड्स के हैं और 2.5 मिलियन स्पीशीज इंसेक्ट्स के हैं। नेक्स्ट इज फायर इन अमेज़न रेन फॉरेस्ट। अमेज़न रेन फॉरेस्ट में इस साल बहुत भयानक आग लगी है। चूँकि इस फॉरेस्ट में हर साल आग लगती है, लेकिन अगर कंपैरिजन किया जाए तो 2019 मीन्स टिल अगस्त अगर हम बात करें तो 72,843 फायर्स इन ब्राज़ील। मीन्स ओवरऑल ब्राज़ील में इतने एस्टिमेटेड फायर्स लगे हैं और 2018 में 39,759 एस्टिमेटेड फायर्स हैं। मीन्स 2019 में 83% इंक्रीज़ आया है लास्ट ईयर्स के कंपैरिजन में, और इस एस्टिमेटेड नंबर में हाफ जो मीन्स इसके आधे जो आग लगे हैं तो वो अमेज़न रीजन में लगे हैं। अगस्त 2019 में जो आग लगी है इससे 56,000 स्क्वायर किलोमीटर एरिया अब तक जला है। ये एरिया इंडिया, पाकिस्तान और बांग्लादेश के कलेक्टिव एरिया से ज़्यादा है अमेज़न रेन फॉरेस्ट का। और अगर अमेज़न रेन फॉरेस्ट को
फुटबॉल ग्राउंड में डिवाइड किया जाए तो अबाउट 3 फुटबॉल ग्राउंड्स आर बर्निंग पर मिनट, जिसकी वजह से 2/3 ऑफ द फॉरेस्ट एरिया इज कन्वर्ट हो गया है इनटू सवाना। और अगर यही सिचुएशन रही तो नेक्स्ट 100 ईयर्स में अमेज़न रेन फॉरेस्ट डिसअपेयर हो जाएगा। नेक्स्ट इज कॉजेज ऑफ फायर। जो मेन कॉज है फायर का अमेज़न रेन फॉरेस्ट में, वो एक्चुअली डिफॉरेस्टेशन है। डिफॉरेस्टेशन में भी फॉर लंबर इंडस्ट्री, एग्रीकल्चर पर्पस और अदर ह्यूमन एक्टिविटीज़ दैट मे बी सेटलमेंट्स। नेक्स्ट इज डार्कनेस इन साओ पोलो। साओ पोलो ब्राज़ील में एक सिटी है जो अमेज़न रेन फॉरेस्ट से 2300 किलोमीटर्स के डिस्टेंस पे है। यहाँ पे दिन के टाइम अंधेरा छा गया था क्योंकि स्मोक के जो क्लाउड्स हैं उनकी वजह से सन रेज पेनिट्रेट नहीं कर पा रही। आप खुद सोचें कि 2300 किलोमीटर के डिस्टेंस पे जो सिटी है, अगर वहाँ पे ये हाल है तो कुछ दिनों में ये पूरे अर्थ को अपने लपेट में ले लेगी। नेक्स्ट इज ह्यूमन इंड्यूस्ड और द नेचुरल वन, मीन्स द फायर इन अमेज़न रेन फॉरेस्ट इज नेचुरल और ह्यूमन इंड्यूस्ड। बेसिकली फॉरेस्ट्स में जो आग लगते हैं वो 2 टाइप्स के होते हैं, एक नेचुरल होता है और एक ह्यूमन इंड्यूस्ड होता है। नेचुरल में लाइटनिंग की वजह से और थंडरिंग की वजह से आग लगती है। सेकेंडली वॉल्केनिक इरप्शन से भी आग लगती है फॉरेस्ट में। और लास्ट स्पार्क फ्रॉम फॉलिंग रॉक्स, मीन्स जब 2 रॉक्स स्ट्राइक करते हैं तब भी आग लगती है। और ये सिचुएशन तब होती है जब बहुत ज़्यादा ड्राई सीज़न हो। और माहिरीन के मुताबिक अमेज़न रेन फॉरेस्ट में जो ड्राई सीज़न होता है वो नॉर्मल होता है और यहाँ पे जो विंड्स होते हैं वो ज़्यादा स्ट्रॉन्ग नहीं होते। मीन्स अमेज़न रेन फॉरेस्ट में जो ज़्यादातर आग लगते हैं वो नेचुरल नहीं होते बल्कि ह्यूमन इंड्यूस्ड होते हैं, क्योंकि रेन फॉरेस्ट में ह्यूमिडिटी और मॉइस्चर कंटेंट इतना होता है कि वो इस एरिया को आग लगने से बचाता है। मीन्स अमेज़न रेन फॉरेस्ट में जितने भी आग लगते हैं वो सारे ह्यूमन एक्टिविटीज़ की वजह से लगते हैं। और ह्यूमंस में ज़्यादातर फार्मर्स हैं जो एग्रीकल्चर पर्पस के लिए लैंड को क्लियर करने के लिए ट्रीज़ को कट डाउन करते हैं और जो ट्रीज़ के लीव्स रह जाते हैं उनको ड्राई होने के लिए छोड़ देते हैं और फिर जून और जुलाई के मंथ में उनको आग लगाते हैं और एग्रीकल्चर एक्टिविटीज़ के लिए लैंड क्लियर अप हो जाती हैं। इन एक्टिविटीज़ की वजह से लास्ट 12 मंथ्स में 20 to 30% डिक्रीज़ आया है अमेज़न रेन फॉरेस्ट के एरिया में। नेक्स्ट इज़ इम्पैक्ट ऑफ फायर ऑन एनवायरनमेंट, मीन्स कौन से कॉन्सिक्वेंसेस हैं इसके एटमॉस्फेयर के ऊपर। इस फायर के जो कॉन्सिक्वेंसेस हैं वो बहुत ही डिज़ास्ट्रस हैं और इसके जो इफ़ेक्ट्स हैं वो पूरी दुनिया में नज़र आएंगे। अमेज़न रेन फॉरेस्ट तमाम रेन फॉरेस्ट के 20% एरिया को कवर करता है और ये 20% ऑक्सीजन प्रोड्यूस करता है अर्थ का और 86 बिलियन टन्स कार्बन स्टोर करता है। इस फायर की वजह से इन्वायरमेंट में कार्बन डाइऑक्साइड लेवल इंक्रीज़ हुआ है और जिसकी वजह से ग्लोबल वार्मिंग होगी, मीन्स के एवरेज जो टेम्परेचर है वो इंक्रीज़ होगी और क्लाइमेट में चेंज आएगा, ग्रीन हाउस इफ़ेक्ट बढ़ेगा जिसकी वजह से
जो पोलर आइस हैं उसमें मेल्टिंग स्टार्ट होगी और सी लेवल जो है वो इंक्रीज होगा। ब्राज़ील के जो डिफरेंट सिटीज़ हैं वहाँ पे जब रेनफॉल हुई तो उन रेन ड्रॉप्स में एशेस मिले और ये जो एशेस हैं ये एक्चुअली न्यूट्रिएंट्स को डिस्ट्रॉय करते हैं और सॉइल की इरोजन करते हैं, जिसकी वजह से फ्लडिंग होगी और लैंड स्लाइडिंग होगी। इस अलार्मिंग सिचुएशन के लिए ब्राज़ीलियन गवर्नमेंट को एक्शन लेना चाहिए ताकि ये कंट्रोल हो जाए, क्योंकि बारिश भी नहीं हो रही कि इस आग को बुझा सके। और हम दुआ कर सकते हैं कि बारिश हो जाए ताकि ये आग बुझ सके, जिसकी वजह से हमारा फ्यूचर रिस्क पे है।